छोटी छोटी बातों में परेशान हो गए, काम नहीं मिलता, कारोबार नहीं चलता। इकबाल से किसी ने कहा मैं रब तक जाना चाहता हूँ। इकबाल कहने लगे अजब नहीं कि खुदा तक तेरी रसाई हो, पर तेरी नजर से तो पोशीदा है आदमी का मकाम। तू बंदे के मकाम कोई नहीं समझ सका अभी तक। मन आरफा नफ्सहू फकद आरफा रब्बा। दरवेश कहते हैं जो अपने आप को पहचान गया वही तो अपने रब को पहचान गया। अपनी कदर को पहचाने, अपनी अहमियत को पहचाने। आपके अंदर बड़ी सलाहियत पिन्हा है। छोटी छोटी बातों में परेशान हो गए, काम नहीं मिलता, कारोबार नहीं चलता। और तेरे पास बड़ा कुछ है यार, काम नहीं भी मिलता। अगर वक्ती तौर पर कोई हालात खराब है तो अपना कद काट तो देख, अपना हुस्न तो देख, अपनी सोच तो देख, तफक्कुरात तो देख। तुझे बनाने वाले ने कोई कमी छोड़ी नहीं, उसने कमाल कर दिया है। कुदरत ने रंग भर दिए हैं तेरे वजूद में। कभी तो अपने रब के शाहकार होने की नजर से अपने आप को देखे, तुझे अपने आप से प्यार हो जाए।